अस्सलाम वालेकुम, मैं उमनी रामन। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल ओएससी ऑटोस। उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको पसंद आएगी। तो ये देख सकते हैं, मैंने एक मोटरसाइकिल खोला है, इसकी हेड खोली है। इस कस्टमर ने काफ़ी जो है इस मोटरसाइकिल का काम करवाया है। उसके बावजूद भी इस मोटरसाइकिल के इंजन में जो आवाज़ था वो बिल्कुल भी ख़त्म नहीं हुआ। उसने कैम भी न्यू डलवा ली है, उसने राकर भी न्यू डलवा ली है, उसकी राकर पेन भी न्यू डलवा ली और भी काफ़ी काम करवाया है। उसके बावजूद भी इस मोटरसाइकिल का साउंड जो है वो बिल्कुल भी सही नहीं हुआ। तो ये देख सकते हैं, मैंने ये हेड खोल कर रखी है, आप ये चेक करें। इस हेड का जो काम हुआ है वो भी मैं आपको बताऊंगा, बाद में बताऊंगा। अगर आपके मोटरसाइकिल में भी ये मसला है, आपके मोटरसाइकिल का इंजन आवाज कर रहा है या उसका साउंड सेट नहीं हो रहा, तो आप सबसे पहले क्या चीज चेक करेंगे और उसको सेट करेंगे, ताकि आपके मोटरसाइकिल के इंजन में जो आवाज हो या साउंड खराब हो वो सेट हो जाए। तो ये देख सकते हैं, इसी कस्टमर ने ये हेड के बुश भी लगवाए हुए हैं। ये चेक करें, ये हेड के बुश जो है उसी ने सिल्वर के लगाए हैं। पहले तो पीतल के लगते थे, अब जो है उसने जो है वो सिल्वर के लगवाए हैं। तो ये क्या चीज़ है, किस वजह से ये मसला आ रहा है, वो सारी डिस्कस हम इसी वीडियो में करेंगे। उम्मीद करते हैं ये वीडियो आप लास्ट तक देखते रहेंगे। ये देख सकते हैं, ये कैम भी उसी ने न्यू डाली है। ये आपको चेक करवा रहा हूँ। ये कैम जो है वो क्रोनलिफान कंपनी की है। इस इंजन को 1 महीना हुआ है, लेकिन हमारे न्यू मैकेनिक क्या करते हैं, इंजन को अच्छे तरीके से चेक नहीं करते, जिसकी वजह से कस्टमर को बार बार परेशानी का सामना करना पड़ता है। ये आप चेक करें, ये राकर भी न्यू डाले हैं, इसने कैम भी न्यू डाली थी और राकर भी न्यू डाले थे। तो इस मोटरसाइकिल का आवाज़ जो है वो ख़त्म नहीं हुआ, इंजन का साउंड जो है वो ख़त्म नहीं हुआ। आप अपने मोटरसाइकिल का इंजन साउंड सेट कर सकते हैं, तो इसी वीडियो को आपने लास्ट तक देखना है। सबसे पहले हम इस हेड की जो कैम है उसके बुश हम चेक करेंगे, क्योंकि बुश न्यू डाले गए हैं। लेकिन पहले मैकेनिक क्या करते थे, पीतल का बुश लगवाते थे, मेन बुश जो होता था कैम का, लेकिन अब ये सिल्वर का जो है लगा के दिया है खराद वाले ने। तो सबसे पहले हम यही चेक करते हैं, क्योंकि अगर ये बुश थोड़ा लूज होगा या ढीला होगा तो उस वजह से भी ये मोटरसाइकिल जो है आवाज करेगा, इस मोटरसाइकिल का साउंड भी सही नहीं होगा। तो ये चेक करें, कैम का बुश जो है वो बिल्कुल भी सही है, कैम के बुश के अंदर कोई भी प्ले नहीं है। लेकिन अब हम क्या चेक करेंगे, इसकी राकर जो पिन है वो डालकर इस पिन वाली जगह को भी चेक करेंगे, क्योंकि जब पेन भी न्यू डाली गई है, राकर भी न्यू डाले गए हैं, सारा कुछ न्यू डाला गया है, उसके बावजूद भी मोटरसाइकिल के इंजन का आवाज़ क्यों नहीं बंद हुआ और साउंड क्यों नहीं सही हुआ। तो सबसे पहले मैं ये पेन आपको डाल के चेक करवा रहा हूँ। ये चेक करें, ये राकर की अगर पेन ढीली होगी हेड के अंदर तो उस वजह से भी आपके मोटरसाइकिल का इंजन आवाज़ करेगा और उसका साउंड सही नहीं होगा। तो ये चेक करें, ये मैंने हेड में पेन लगा दिया राकर वाली। ये चेक करें, इसमें जो है हल्की हल्की सी प्ले है। ये चेक करें, मैं आपको ब्रेकी से दिखा रहा हूं। आप स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहें, ताकि मोटरसाइकिल का जो फॉल्ट है वो आसानी से आपको समझ आ सके। ये राकर की पेन जो है मैंने लगाकर आपको इसकी प्ले भी चेक करवाई है, क्योंकि इसी कस्टमर ने टैमक चेन भी न्यू डलवाई है और रिंग पिस्टन भी न्यू डलवाया है। टैमक चेन भी 2-3 बार जो है वो चेंज की है। उसके बावजूद भी इसका एक तो आवाज़ ख़त्म नहीं हुआ, दूसरा इस मोटरसाइकिल का साउंड बिल्कुल भी सही नहीं हुआ। तो ये पेन भी मैं आपको चेक करवा रहा हूँ, ये पेन बिल्कुल भी सही है, इसमें कोई भी प्ले वगैरह नहीं है। तो आपको मैं ये हेड की पेन भी चेक करवा रहा हूँ। ये चेक करें, इस पेन के अंदर बिल्कुल भी प्ले नहीं है। ये आप चेक करें, मैं आपको अच्छे तरीके से चेक करवा रहा हूँ। आप भी स्टेप बाय स्टेप इसी तरह चेक करना है। ये जो हेड की पेन है, इस हेड की पेन के अंदर जो है प्ले है, तो इस वजह से ये ऐसे आवाज़ कर रहा था जैसे कि टेपर ढीले हो गए हैं, या जो है इसकी टैमक चेन में आवाज़ है। तो काफ़ी मैकेनिक क्या करते थे, टैमक चेन डाल के इसका टैपर जो है वो टाइट कर देते थे, तो कुछ मिनट के लिए या कुछ घंटों के लिए आवाज़ ख़त्म हो जाता था, दोबारा जो है वो आवाज़ करने लग जाता। तो ये चेक करें, इसकी पेन मैं ब्रिकी से भी आपको दिखा रहा हूँ, इस पेन के अंदर प्ले है। ये चेक करें, तो इसीलिए ये मोटरसाइकिल जो है वो बार बार आवाज़ कर रहा था। तो एक चीज़ और भी चेक कर देते हैं। ये पेन निकाल कर हम क्या करते हैं कि इस राकर में भी पेन चेक कर लेते हैं, अगर राकर के अंदर ढीली होगी तो भी ये आप भी इसी तरह जो है वो स्टेप बाय स्टेप चेक करनी है। हेड के बुश भी चेक करने हैं और राकर पेन भी चेक करनी है। तो इसी तरह आपने स्टेप बाय स्टेप चेक करना है, ताकि आपको बाद में परेशानी का सामना ना करना पड़े। तो ये चेक करें, ये राकर की पेन मैं राकर में लगाकर आपको चेक करवा रहा हूँ। तो इसमें हल्की हल्की सी प्ले है। इस राकर पेन में प्ले क्यों आया है और किस वजह से आई है, क्योंकि ये राकर भी न्यू है और कैम भी न्यू है और ये पेन भी न्यू है। ये इसीलिए इस पेन के अंदर प्ले आ गई है, क्योंकि जब न्यू मैकेनिक क्या करते थे कि इसके अंदर टैमक चेन डाल के फिर जो है इस मोटरसाइकिल का जो बड़ा वाल वाला टैपट है वो टाइट कर देते थे, जिसकी वजह से इस पेन को काफ़ी ज़्यादा रगड़ लग गई है और काफ़ी ज़्यादा ये टाइट होगी। तो इस वजह से ये पेन के अंदर भी
प्ले आ गई है, रॉकर और पिन के अंदर भी प्ले आ गई है। तो ये फॉल्ट आपने अच्छे तरीके से चेक करने होते हैं ताकि आपको बाद में परेशानी का सामना ना करना पड़े। तो ये हेड मैं इसीलिए खोली थी क्योंकि ये मैकेनिक जो है वो कह रहा था, मैं काफ़ी दफ़ा इस मोटरसाइकिल को जो है सेट करवाया है, उसके बावजूद कि एक नंबर तो इसका साउंड सही नहीं होता था, दूसरा ये आवाज़ जो है वो नहीं छोड़ रही थी। तो आज मैंने स्टेप बाय स्टेप इसको चेक किया है, तो इसी में ये फॉल्ट आए हैं। एक तो इस हेड की पेन, जहाँ पर पेन लगती है वो जगह लूज थी, दूसरा ये रॉकर के अंदर भी पेन ढीली थी। तो इस वजह से ये मोटरसाइकिल जो है वो आवाज़ कर रहा था और साउंड सही नहीं था। तो इसी पेन का आवाज़ है और इसी रॉकर का आवाज़ था। तो अब मैं इसको अच्छे तरीके से सेट करूँगा। सेट करने के बाद इस कस्टमर को मैं मोटरसाइकिल दे दूँगा। अगर आपकी मोटरसाइकिल में भी ये आवाज़ है तो उसी तरह आपने चेक करना है। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो इसी वीडियो को लाइक कर दें, कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार करें। तो इसी वीडियो के साथ ओएसी ऑटोज़ को दीजिए इजाज़त। मिलते रहेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।